वहाँ हालेलुया आनंद होएगा, वहाँ हालेलुया झमघट होएगा, वहाँ हालेलुया आनंद होएगा, वहाँ हालेलुया झमघट होएगा, हालेलुया चिल्लाऊंगा जब देखूं। What a joyful day that we are meeting to meditate the word of God through this program one more time. कितना आनंद का विषय है कि हम लोग यीशु मसीह के द्वारा इस कार्यक्रम में आपके साथ उसका वचन ध्यान करने जा रहे हैं। I know that in my spirit that the Lord Jesus Christ is blessing you। और मैं जानता हूँ कि मैं आत्मा से ऐसे बताता हूँ कि यीशु मसीह ने आपको आशीषित कर रहे हैं। Because he who said these things, the blessings in his word, is not a liar। क्योंकि जो बताए हैं यहाँ जो आशीषित करने के लिए वो झूठा नहीं है। By faith we receive the blessings from God। क्योंकि हम लोग विश्वास करने के द्वारा उसी का आशीष हम लोग के पास पहुंचा है। It is impossible to please God without faith, the Bible says। हम लोग विश्वास नहीं करेंगे तो उसको हम लोग उसको आनंदित नहीं कर पाएंगे। What kind of a faith? विश्वास किस तरह का है? The kind of faith on the word of the Lord that God expects। और वचन में जैसे लिखा है ईश्वर किस तरह का विश्वास चाहते हैं। That faith can be generated only from His word। और उसी विश्वास केवल शुरुआत होता है उसी का वचन से। By hearing His word। उसी का वचन जब हम लोग सुनते हैं। Faith comes by hearing the word of God, the Bible says। वचन सुन हम लोग विश्वास जात होता है उस सुनने से, और उसी का सुनना मतलब उसका वचन को सुनने से आता है। So the faith is something like the key that opens the lock। और विश्वास ऐसे हो इस तरह का है वो एक चाबी की तरह जो हम लोग का ताला को खुलता है। Big house is there, lot of materials are inside, but there is one lock, you know, that locks the doors and does not allow anybody to go inside। Bada ghar hai, sab kuch hai, parantu uska bahar ek chhota sa taala laga hua hai aur darwaza mein, to wo usse pata chalta hai ki bina usi ke siva hum log kuch nahi mil sakta। Person may be a great rich man with a great money and popularity, so much inside the house, lot of precious gold, silver, but still with that small key only he can enter, otherwise he has to stand outside। Jo bhi ko ho vyakti dhani ho ki usi ke paas sab kuch ho, lokpriyo uska dhan sab kuch ho, parantu wo bhi usi chhota taala mein jo chabi dalte hain usi ke upar wo nirbhar karta hai kyunki usko kholne se wo andar ja payega। He can tell everybody। Wo sab kuch sabko bhi bata sakta hai। I have kilos and kilos of gold inside। और सबको बता सकता है कि अंदर में मेरा बहुत सारा सोना है। हाँ, all precious stones are there। और बहुत सारा मूल्यवान वस्तु उसके अंदर है। All imported items are there inside। और जो बाहर से जो आने वाला सब चीज उसमें है। Whatever story you say, जो भी का बात आप बोलें, if you lose that one chavi, that small, you know, the key, आप जो भी है आप वो चाबी को खो देंगे। That's all। वह खत्म हो गया। In the same way, ठीक उसी तरह our faith, you know, faith, हम लोग का जो विश्वास है ना विश्वास, that is like the small chavi, वो ठीक उसी तरह का है जो चाबी जैसा। That one small material just unlocks and the whole lot of material inside, costly, you know, all those precious things can be seen by everybody। उसी छोटा सा वस्तु के द्वारा हम लोग जो खोल के चला जाते हैं अंदर, तो पूरा जो मूल्यवान वस्तु सब अंदर में हम लोग को मिलता है। गोल्ड एंड सिल्वर वेरी कॉस्टली, सोना और रूपा बहुत दामी है। क्रोस एंड क्रोस ऑफ रुपीज इनसाइड, बहुत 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 मूल्यवान उसके अंदर है। बट द चाबी इज 50 रुपीज, दैट्स ऑल। परंतु चाबी जो छोटा सा है वो 50 रुपया का होगा। एंड दैट 50 रुपीज और 10 रुपीज 10 30 रुपीज चाबी, इफ यू लूज इट, जब वो 50 रुपया का 30 रुपया का चाबी हम लोग खो देते हैं, You cannot reach that crores and crores and crores of rupees। हम लोग उसी के पास नहीं पहुंच सकते जो इतना करोड़ करोड़ रुपया का जो उसके अंदर मूल्यवान वस्तु है। And at the same time, ठीक उसी समय, it's a small चाबी, वो छोटा चाबी में, that protects the entire material, costly, और वो पूरा सबको सुरक्षा भी देता है। And you are keeping it very safe। और उसके बाद हम लोग उसको बहुत जागृत के साथ रखते हैं। हाँ, इन द सेम वे, ठीक उसी तरह,
आवर फेथ दो इज स्मॉल, हम लोग का विश्वास जो भी छोटा हो, इज वेरी वैल्यूएबल, उसका मूल्य बहुत है. सो विद दैट फेथ ओनली वी कैन रीच गॉड. इसलिए हम लोग उसी मूल्य के द्वारा हम लोग उस स्वर्ग में पहुंच पाएंगे. हाउ टू गेट दैट फेथ, हम लोग वो कैसे वो विश्वास को पाएंगे? ओनली बाय रीडिंग द बाइबल, हम लोग केवल बाइबल पठन करने से मिलेगा. बिकॉज हिज वर्ड इज रिकॉर्डेड हियर फ्रॉम हिज माउथ, गॉड्स वर्ड, क्योंकि उसका वचन जो निकला हुआ ईश्वर का मुंह से इसी में लिखा गया है. सो व्हेन वी कीप ऑन हियरिंग द वर्ड ऑफ द लॉर्ड, जब हम लोग उसी का वचन सुनते रहेंगे, फेथ इज जनरेटेड इन आवर हार्ट्स, और हम लोग का हृदय में उसी का विश्वास और ज्यादा से बढ़ते जाएगा. ये मैन की इज इन योर हैंड्स, और अरे देखिए आदमी आपके पास वो चाबी हो गया. देन व्हाई वरिंग, अब किस लिए चिंता? गो एंड ओपन, गो इनसाइड, अरे जाओ आप उसको खोलिए और अंदर में उपभोग कीजिए. इन द सेम वे, ठीक है उसी तरह आवर फेथ मे बी स्मॉल, हम लोग का विश्वास छोटा भी हो पाए, ओनली स्मॉल इज एनफ, वही छोटा सा सपना जथेष्ट है. एंड विद दैट फेथ वी गेट एवरी एक्सट्रैक्ट एवरी ब्लेसिंग गॉड हैज गिवन इन दिस वर्ल्ड. हम लोग ठीक उसी छोटा चाबी के जैसा हम लोग का उसी ईश्वर का वही वचन से हम लोग हर आशीष पा पाएंगे. दैट्स व्हाई वी प्रीच द वर्ड ऑफ गॉड टू यू, इसलिए हम लोग ईश्वर का वचन आपके पास प्रचार कर रहे हैं. So we should be clear as why we preach the word of God and why you listen to the word of God. तो इसलिए हम लोग को जानना चाहिए हम लोग क्यों आपके पास प्रचार कर रहे हैं और आप किस लिए उसी ईश्वर का वचन सुन रहे हैं. Now you understood it. अभी आप समझ गए. Shall we go to the word? आइए हम लोग उसका वचन के पास जाएं. Romans chapter 5 verse 1, 2 and 3. हम लोग रोमियो पुस्तक उसका 5, 1, 2, 3 देखेंगे. अतः जब विश्वास से धर्मी ठहरे तो अपने प्रभु यीशु मसीह के द्वारा परमेश्वर के साथ मेल रखे, जिसके द्वारा विश्वास के कारण उस अनुग्रह तक जिसमें हम बने हैं हमारी पहुंच भी हुई और परमेश्वर की महिमा की आशा पर घमंड करे. केवल यही नहीं वरन हम क्लेश में भी घमंड करे, ये जानकर कि क्लेश से धीरज और धीरज से खैरा निकलना और खैरा निकलने से आशा उत्पन्न होती है. ऑल राइट, इन फर्स्ट टू वर्सेस देयर आर थ्री वर्ड्स, इंपॉर्टेंट वर्ड्स. पहला दो पद में तीन मुख्य शब्द है. वी कम अक्रॉस दिस पीस विथ गॉड. हम लोग जो पहला पद देखें उसमें लिखा गया कि प्रभु यीशु मसीह के द्वारा उसके साथ मेल रखना. आई वॉन्ट टू एक्सप्लेन वन बाई वन टू यू, मैं एक के बाद एक आपके पास उसको समझाऊंगा. द अदर टू वर्ड्स आर फाउंड इन द सेकेंड वर्स, और जो दूसरा दो पद हम लोग दो पद में मिल पाएंगे. द सेकेंड वर्ड इज द ग्रेस एंड एक्सेस, और जो द्वितीय पद में लिखा गया उसी का अनुग्रह जिसमें हम बने रहे. एंड द थर्ड वर्ड इज द होप एंड ग्लोरी, और तृतीय पद में उसका महिमा का आशा पर घमंड करें. फर्स्ट इज पीस विथ गॉड, पहला उसका शांति परमेश्वर के द्वारा. Second is access by faith into this grace. और द्वितीय में विश्वास के द्वारा उसका अनुग्रह हम लोग बने रहे. And third is the hope of the glory. और तृतीय में परमेश्वर की महिमा का आशा. These three words are excellent words and they are worth meditating now. ये तीन पद बहुत अच्छा पद हम लोग को मिला है जो उसके ऊपर हम लोग ध्यान कर सकेंगे. Now let us start. आइए हम लोग शुरू करते हैं. It starts like this, we are justified by faith and therefore we have peace with God through our Lord Jesus Christ. ओ इसे ऐसे शुरू होता है, जब विश्वास में हम लोग धर्मी ठहरे तो अपने प्रभु यीशु मसीह के द्वारा परमेश्वर के साथ मेल रखें. That means we understand that there was no peace with God and his creation man. उसका अर्थ ये मिलता है कि मनुष्य और ईश्वर के साथ कोई मेल नहीं था. So that means again there is an enmity between God and man. और एक बात यहाँ समझ में आता है कि मनुष्य और ईश्वर के बीच में शत्रुता था. But God did not create man as his enemy, but he created him as his friend. परंतु ईश्वर ने मनुष्य को नहीं बनाया उसका शत्रुता होने के लिए, परंतु उसके साथ बंधु होने के लिए. Many of you may not be knowing the fact that the first man on the face of this earth was named Adam. The first man was created to be with God.
बहुत सारे लोग नहीं जानते, फिर भी जानते हैं कि इस संसार में पहला आदमी जो आए थे उसी का नाम आदम था। See, we are here, our father's father, that is grandfathers, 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 grandfather, it goes on, first man. We end with the first man. और ठीक उसी तरह हम लोग यहाँ है कि हम लोग है, हम लोग का पिताजी है, पिताजी का पिता हम लोग, और उसका नाना और उसका नाना का नाना, वो जो सब होते हैं और वो सब हम लोग यहाँ रहे हैं संसार में। So we have to come to that first man, about 6,000 years are gone and the first man was Adam. तो उसी के अनुसार देखने से हम लोग पहला वो जो व्यक्ति उसी के द्वारा आए हैं, 6,000 साल बीते गए। एंड दैट फर्स्ट मैन वॉज क्रिएटेड इन गॉड्स वेरी ओन इमेज एंड टू बी अ फ्रेंड ऑफ गॉड एंड टू बी इन फेलोशिप विद, परफेक्ट फेलोशिप विद गॉड। और ठीक वही पहला आदमी जो ईश्वर ने बनाए थे उसी का सादृश्य, उसी का रूप में वो बनाए थे, और ठीक उस संसार में उसका मनुष्य रूप में रूप दिए थे। नाउ यू फाइंड दैट इन द बुक ऑफ जेनेसिस, आप उसी के विषय में उत्पत्ति पुस्तक में मिलेगा। ऑल राइट, नाउ व्हेन सिन हैड एंटर्ड इनटू दिस मैन, जब पाप उसी व्यक्ति के अंदर आया, डिसोबीडियंस हैज एंटर्ड इनटू दिस मैन, जब अबाध्यता ईश्वर का वो उसी के अंदर आया, बाय द सबटलिटी ऑफ द डेविल, जब वो शैतान उसमें लाया, व्हाट हैड हैपेंड, देयर केम एन एनिमिटी बिटवीन गॉड एंड मैन। उसी के बाद वो मनुष्य और ईश्वर के बीच में एक शत्रुता उत्पन्न हुआ। आई वॉन्ट एक्सप्लेन वेरी सिंपल विथ योर सिंपल टर्म्स, मैं बहुत सरल से आपके पास पहुंचाना चाहता हूं। सपोजिंग दैट इफ द फादर टेल्स अ सन समथिंग एंड द सन इज अपोजिंग द फादर, इमीडिएटली फादर्स हार्ट इज ग्रीव्ड। जब एक पिताजी ने अपना बेटा को कुछ बताता है ऐसे करने के लिए और बेटा उसको नहीं सुन के उसको विरोध में खड़ा रहता है, तो उसका पिताजी दुख में दुख करते हैं। दो द फादर डज नॉट शो हिज ग्रीफ ऑन द फेस फॉर द फर्स्ट टाइम एंड इफ द सन रिपीट्स लाइक दैट वन टाइम एट वन पॉइंट ऑफ टाइम द फादर विल डेफिनेटली शो इट आउट। और शायद पापा जी को, पिताजी को ऐसे बार बार होने के बाद भी उसको हृदय में दुख है और बेटा को पता नहीं है, ऐसे बेटा जो बार बार उसको भूल करता है, एक दिन पिताजी अपना वो जो गुस्सा उसको ऊपर दिखाएंगे। Do not beat him or even kill him or whatever, but the father will show, I am not happy, he will say like that. शायद पिताजी ने ऐसे दिखाएंगे कि उसको नहीं पीटेंगे और उसको नहीं मारेंगे, परंतु उसको ऐसे बताएंगे कि मैं तुम्हारे ऊपर खुश नहीं हूँ। So you find that for some time or for some days there will be no talk between the father and the son. और उसके बाद ऐसे हम लोग पाएंगे कि पिताजी और उसका बेटा के बीच में कोई बात नहीं है। Have you encountered that? कभी ऐसे आप देखे हैं क्या? Many times I disobeyed my earthly father. बहुत सारे समय कि मेरा पिता के मैं बात नहीं सुना हूँ। My father was not happy during that time. उसी समय मेरा पिताजी ने मेरे ऊपर खुश नहीं थे। And we didn't speak also for some time. और बहुत दिन तक हम दोनों के बीच में बात नहीं हुआ। So you find that fellowship is you know getting cut or there is some disturbance between the father and the son. The love is absent. और ऐसे मिलता है कि हम लोग देखना मिलता है कि वो पिताजी और बेटा के बीच में जो सहभागिता है, जो संपर्क है, उसके अंदर में वो गहरा नहीं जो उन लोग का रहना चाहिए। Some kind of a bitterness comes in the heart. और मन में कुछ तरह का इसे खोट आता है। Now in the same way, ठीक उसी तरह, when Adam sinned against God, जब आदम ने ईश्वर के विरुद्ध में पाप किया, there was an enmity between God and man. उसी समय मनुष्य और परमेश्वर के बीच में एक शत्रुता शुरू हुआ। Adam went this way, आदम एक तरह चला गए, and he was not minding God, और वो ईश्वर को नहीं बोला। God also went that way, परमेश्वर दूसरा रास्ता देखे, and he was also doing his business, और परमेश्वर अपना काम किए। And the Bible says, बाइबल ये बताती है, that God chased Adam and his wife out of the garden Eden. और परमेश्वर ने ऐसे लिखा गया कि उसे आदम और उसका पत्नी ईव को दोनों को अपना बागान से निकाल दिया। You see how problem starts there? अभी देखिए किस तरह का समस्या शुरू हुआ। Now you picturize the problem that we face in this world now. अभी ठीक इस संसार में होने वाला जो सब काम हो रहा है उसको चित्रित कीजिए। Sometimes in the children in the house when they are so disobedient, arrogant and they really want to
make a mess of their life, create a havoc. A daddy one day will have to just say, get out of my house. और जब बच्चे लोग ऐसे होते हैं, हम लोग बहुत सारा समय सुनते हैं और देखते हैं कि बच्चे लोग पापा माँ के विरुद्ध में आते हैं, घर में बहुत अशांति फैलाता है और बहुत सारा उसका विरुद्ध के काम कर पूरा घर को इधर उधर करते हैं। उस समय पिताजी बोलते हैं, घर से तुम निकल जा। इट स्टार्टेड देयर इन द गार्डन ऑफ ईडन, नाउ दीस डेज यू कैन सी प्रैक्टिकली हैपनिंग। परंतु ये शुरू हुआ उसी बागान के, ईश्वर का बागान में, ईडन गार्डन, ईडन बागान में, उसी दिन से ये सब अभी दिखने मिलता है। सो व्हाट टू डू, तो क्या करे इसमें? फादर इज स्टिल लविंग, परंतु पिताजी अभी तक भी प्रेम कर रहे हैं। गॉड आवर क्रिएटर इज स्टिल लविंग, हम लोग का सृष्टिकर्ता सृजनहारा हम लोग को प्रेम करते हैं। नाउ मैन हैज गॉन अवे फ्रॉम गॉड, मनुष्य ने ईश्वर से दूर चला गए। इट्स ओके, बट ही हैड टू सेंड द मैन आउट ऑफ हिज प्रेजेंस। ओ ठीक है, परंतु वो चाहते हैं कि मनुष्य उसके उपस्थिति से चला जाए। बट हिज हार्ट इज आफ्टर दैट फेलो, परंतु उसका हृदय नहीं चाहता है कि उससे वो दूर चला जाए। बट दे आर नॉट इन स्पीकिंग टर्म्स, परंतु उस समय दोनों का बीच में बात नहीं है। व्हाट अ सिचुएशन इज दैट, किस तरह का एक समय उस तरह उलझन में हुए। स्टिल गॉड इज लविंग, फिर भी ईश्वर ने प्रेम करते हैं। सो दैट काइंड ऑफ एनिमिटी वॉज देयर, उस तरह का एक शत्रुता उसके ऊपर है। सो बिकॉज ऑफ दैट मैन वॉज नॉट एबल टू रीच गॉड, इसलिए मनुष्य ने उसी कारण के द्वारा ईश्वर के पास नहीं पहुंच पा रहा है। बिकॉज द सिन ऑलवेज रूल्ड द हार्ट ऑफ मैन, क्योंकि पाप ने मनुष्य को अपना नियंत्रित में रखा है। दैट सिन हैज कॉस्ट एनिमिटी बिटवीन द मास्टर एंड हिज क्रिएशन, इसलिए वही पाप अपना जो सृष्टिकर्ता के विरुद्ध में वो मनुष्य के साथ और दोनों के बीच में एक तो शत्रुता रखता है। गॉड इज सो होली एंड awesome and so righteous that he could not have a fellowship again with man. Parmeshwar ne bahut pavitra aur bada hai, wo itna bada hai ki wo manushya ke sath shatruta nahi kar sakte. So man has to be brought back to God, manushya ko ishwar ke paas lana hoga. God's expectation at the same time must be met, और ईश्वर का जो इच्छा उसके ऊपर है उसी के को भी करना पड़ेगा। सो समबडी शुड बी देयर इन बिटवीन गॉड एंड मैन, तो इसलिए कोई उसी बीच में होना चाहिए कि ईश्वर और मनुष्य के बीच में खड़ा होना चाहिए। समबडी शुड डू द जॉब, कोई उस काम को करना पड़ेगा। टू पीपल आर देयर एज एनिमीज एंड द थर्ड पार्टी मस्ट कम देयर, और दोनों व्यक्ति में शत्रुता हो गया और तृतीय व्यक्ति आकर उन दोनों के पास रहना होगा बीच में। दैट मीन्स अ मीडिएटर इज सपोज टू कम, उसी का अर्थ यह है कि एक मध्यम वो आकर उसमें रहना पड़ेगा। फर्स्ट तिमोथी चैप्टर 2 वर्स नंबर 5 सेज, पहला तिमोथियस 2 अध्याय का 5 पद ऐसे बताती है, क्योंकि परमेश्वर एक ही है और परमेश्वर और मनुष्य के बीच में भी एक ही बिचवाई है, अर्थात मसीह यीशु जो मनुष्य है, जिसने अपने आप को सबके छुटकारा के दाम में दे दिया। यू सी द बाइबल सेज हियर, अब देखिए बाइबल यहाँ बताती है, ए मीडिएटर हैज टू कम, एक मध्यान वाला वो आना चाहिए। बिकॉज टू पार्टीज आर इन एनिमिटी विद ईच अदर, दो पार्टी के अंदर में वो शत्रुता हो गया। On one side, God, the Creator's expectation is very high. और दूसरा तरफ परमेश्वर का जो इच्छा है वो बहुत ऊंचा है। And on the other side, दूसरा तरफ, man who has flouted the regulations of God and he turned his back to God and then gone away. और जो मनुष्य को उसका बात सुनना चाहिए था, उसका पीछे आना चाहिए और नहीं सुन के वो वहां से चला गया। God has to come down, it is not possible. परमेश्वर नीचे आए वो संभव नहीं है। और दिस फेलो हैज टू टर्न एंड देन कम टू गॉड एंड आस्क सॉरी, दैट इज आल्सो नॉट गेटिंग पॉसिबल। ये मनुष्य फिर आए और ईश्वर को बोले कि मैं दुखित हूँ, वो भी वो नहीं कर रहा है, वो संभव नहीं हो रहा है। बट मैनकाइंड कैन नॉट फाइट विथ गॉड एंड विन, परंतु मनुष्य कभी परमेश्वर के विरुद्ध में नहीं युद्ध कर सकता और कोई जीत सकता। देयर इज अ पॉटर, एक कुम्हार था, and that potter is handling the clay, aur kuhar ka kaam hai wo mitti ko kaise banaye. So he brings it to proper form, consistency. Wo kya karta hai na, wo mitti ko aise karke wo ek uska roop deta hai.
he removes all the stones and the glass pieces and all sticks and other things, and then makes it slushy, and then in a good consistency he brings it to that form. और जो मिट्टी को बनाता है उस समय उसके अंदर जो लकड़ी और छोटा शीशा होता है और गंदा होता है उसको वो निकल के साफ करता है और उसको एक रूप देने के लिए उसको ठीक से बना के रखा था। He places it on a wheel. और उसके बाद एक चरखा के ऊपर उसको रखता है। And he has a master plan. और उसको कैसे बनाएगा उसके अंदर में एक योजना है। So according to what he thinks, he is just moving the, rotating the wheel, and then he is putting his hand, both the hands, and he is working so hard, brings a beautiful vessel. और वो कैसे उसका रूप देगा, किस तरह का बनेगा, और उसको दोनों हाथ लगाता है और उसको पूरा धीरज के साथ उसको बना के एक सुंदर रूप दे के बनाता है। एंड दैट इज हिज प्लान, वो उसका योजना है। बट इफ द क्ले टर्न्स अगेंस्ट द पॉटर, जब वो मिट्टी का घड़ा वो कुम्हार का विरुद्ध में खड़ा होगा, एंड आस्क हाउ कैन यू डू लाइक दिस, जब वो पूछेगा तुमको, तुम ऐसे मुझे कौन बताया कि बना सकते हो, व्हाई डू यू वांट टू डू लाइक दिस, तुम क्यों ऐसे मुझे बनाया, कैन द क्ले आस्क लाइक दैट, क्या वो मिट्टी ऐसे बना पूछ सकता है। द बाइबल सेज क्ले हैज नो से ऑन द वर्क ऑफ अ पॉटर, तो इसलिए बाइबल ये बताती है कि वो मिट्टी का कोई अधिकार नहीं ऐसे कि वो कुम्हार को पूछेगा। पॉटर इज द मास्टर, कुम्हार वो उसी का मुनीब है, एंड क्ले इज द स्लेव, दैट्स ऑल, और जो मिट्टी है उसका वो दास है बस। इफ इट इज लाइक अ कूजा, इट शुड बी लाइक अ कूजा ओनली, और एक तड़ा सा बनाया तो तड़ा हो गया, ठीक है। इफ इट इज लाइक अ वाज, इट शुड बी लाइक अ वाज ओनली, दैट्स ऑल, और एक तो छोटा सा घड़ा बना दिया तो ठीक है, उस तरह का वो बनाया। और इफ इट इज लाइक अ स्पून, दैट्स ऑल, इट शुड बी लाइक अ स्पून ओनली, और एक चम्मच जैसा वो बनाया तो ठीक है, वो चम्मच का रूप। सो द क्ले हैज नो से ओवर द पॉटर, तो इसी का अर्थ ये है कि वो मिट्टी का कोई अधिकार नहीं है कि कुम्हार कैसे बनाए उसको पूछने के लिए। गॉड हैज यूज्ड दैट एग्जांपल इन हिज वर्ड, ईश्वर ने उसी उदाहरण को उसी का वचन में रखा है। सो इन द सेम वे, ठीक उसी तरह, वी हैव नो से ओवर आवर क्रिएटर, तो इसलिए हम लोग नहीं पूछ सकते कि हम लोग परमेश्वर जो सृष्टि करता है उसको कैसे बनाया, बिकॉज ही इज आवर क्रिएटर, इसलिए कि वो हम लोग का सृष्टि करता है। इट इज हिज मास्टर प्लान दैट वी आर सो केयरफुली डिजाइंड, तो इसलिए वो इसी का योजना था, हम लोग बहुत यत्न के अनुसार वो बनाया। सो इट्स वेरी रेडिकुलस टू टर्न अगेंस्ट गॉड, ये बड़ा खराब ही है कि हम लोग उसी का विरोध में खड़ा रहे। सम पीपल स्पीक अगेंस्ट गॉड लाइक एनीथिंग, बहुत सारे लोग परमेश्वर का विरोध में बात करते हैं। दे यूज ऑल अब्यूसिव लैंग्वेजेस आल्सो, बहुत खराब भाषा उसके विरोध में बताते हैं। नो माय ब्रदर एंड सिस्टर, गॉड्स एंगर विल कम अपॉन अस इफ यू डू सो, मेरे प्रिय भाई और बहनों, ऐसा नहीं है, हम लोग ऐसे करेंगे तो ईश्वर का, हम लोग का क्रोध हम लोग का ऊपर आएगा। गॉड इज गुड, ईश्वर भला है, he never makes any mistake, वो कभी भूल नहीं कर सकते, and at the same time he is full of love and grace and mercy, और उसी तरह वो पूरा से पूरा भला है, दयालु है, महिमा और अनुग्रहकारी है। Which potter handles the clay to bring out a dirty vessel, कौन कुहार ऐसा है कि जो बनाता है एक मिट्टी का घड़ा वो खराब से बनाना चाहता है, a vessel that is not so beautiful, और जो एक घड़ा चाहता है और जो देखने के लिए सुंदर भी नहीं है। Why so much of an assignment, क्यों वो उससे बनाने से पहले इतना काम करता है। What a difficult task it is to bring the clay and remove sticks, glass pieces and stones and all other unwanted material, is it a joke, कितना बड़ी कष्ट वो देता है, क्या उसके अंदर एक एक निकाल के, गंदा निकाल के, वो शीशा निकाल के, लकड़ी निकाल के उसको बनाना दवा, क्या एक मजाक का विषय है। एंड रोटेटिंग विथ हिज लेग्स एंड हैंडलिंग विथ हिज हैंड्स एंड स्वेटिंग एंड स्पेंडिंग अ लॉट ऑफ टाइम ऑन दैट, और उसको जो बनाता है वो चरखा को घुमाना और उसका पसीना निकालना, उसका समय देना, क्या सहज विषय है। हिज माइंड इज वर्किंग, लेग्स आर वर्किंग, हैंड्स आर वर्किंग, एवरी पार्ट ऑफ हिज बॉडी इज वर्किंग, और बनाते समय उसका मन काम कर रहा है, उसका हाथ पैर काम कर रहा है, हाथ काम कर रहा है, शरीर का सब अंश उसमें योगदान दे रहा है। Why? क्यों? To get the, to make a best vessel. इसलिए कि सबसे अच्छा एक रूप में वो घड़ा आए। And after that he will paint that. उसके बाद उसको पेंट करता है। And once it is ready, his heart will be so happy to see that vessel. और जब वो खत्म हो प्रस्तुत हो जाता है, उसका हृदय भर आनंद से भर जाता है देखने के लिए। In the same way, ठीक उसी तरह, he made us.
वो हम लोग को बनाए हैं. एंड वी आर हिज मास्टरपीस. हम लोग उसी का विशेष रूप में बनाए. राइट फ्रॉम टॉप ऑफ द हेड टू द बॉटम ऑफ द टो वी आर वंडरफुल एंड ब्यूटीफुल. और पूरा मस्तक से लेकर पैर तक हम लोग आश्चर्य और सुंदर है. यू नो द ब्यूटी दैट यू हैव नोबडी नोस अदर देन यू. आपके पास जो सुंदरता है वो आप जानते हैं उसका और उसी के वो किसी के पास नहीं है. यूअर स्किन में बी ब्लैक और वाइट और वाट एवर इट इज. यूर आइज में बी ब्राउन और ब्लू बट द मास्टर यू आर द मास्टर पीस ऑफ गॉड. आपका शरीर का चमड़ा में भी काला और गोरा जो भी हो परंतु परमेश्वर आपको विशेष रूप पे रचना किया है. आफ्टर स्पेंडिंग सो मच ऑफ टाइम एंड मनी एंड ऑल दिस थिंग्स विल यू जस्ट कैस्ट अवे दैट मटेरियल. क्या बहुत सारे जो धन मन और शक्ति सब लगाया क्या वो ऐसे उसको फेंक देंगे? नो नो कभी नहीं. He will keep it somewhere in a safe place in an exhibition and so that everybody will see and marvel at it. क्योंकि वो इतना सुंदर बनाया कि वो चाहते हैं कि वो कोई प्रदर्शनी में उसका रखे और सब लोग उसको देखें. That's an important vessel. क्योंकि वो विशेष मुख्य में बनाया गया. That reflects the master mind of the potter. और उसको जो देखेंगे वो बताएगा कि वो महान वो ईश्वर ने कैसे रचना किए हैं. In the same way. ठीक उसी तरह. We are very important people. हम लोग विशेष रूप मनुष्य हैं. You are a very important person. आप बहुत विशेष मनुष्य हैं. You reflect the glory of God. आप ईश्वर का महिमा प्रकाशित होता है. But now such a person is in enmity with his creator. अब देखिए ठीक उसी तरह का व्यक्ति जो ईश्वर का विरुद्ध में आ गया. I think you have understood my statements. मैं समझता हूँ कि मैं जो बताता हूँ आप ठीक समझ पा रहे हैं. Now what to do? अभी क्या करें? Another person must come there. और एक व्यक्ति वहाँ आए. Who will go? कौन जाएगा? Who can satisfy God? कौन परमेश्वर को संतुष्ट करेगा? Who can cleanse, forgive this fellow, worthless fellow? कौन वो मनुष्य को क्षमा देगा जो उसका मूल्य नहीं? Who can do this both the jobs? कौन वो दोनों काम करेगा? So God thought one day. इसलिए ईश्वर ने एक दिन सोचे. Why not I become flesh like these people? क्यों ऐसे ना हो कि मैं एक शरीर धार करके उस मनुष्य के पास जाऊं? I myself will go there. मैं खुद उसी के पास जाऊं? I know they are evil and wicked people. मैं जानता हूं उन लोग दुष्ट और दुष्ट मनुष्य है. Still, फिर भी I will go among them. मैं उन लोग के बीच में जाऊंगा. They are now in enmity with me, but still they are my children. उन लोग मेरे साथ शत्रुता आचरण कर रहे हैं. जो भी हो मेरा उन लोग मेरा संतान है. He knew what would happen to him. वो जानते थे उसके ऊपर क्या बीतेगा. Still he came down. फिर भी वो यहाँ नीचे आए. He took the form of man. वो मनुष्य रूप में वो आए. He lived among us. वो मनुष्य का बीच में रहे. With the name Jesus Christ. यीशु मसीह के नाम से रहे. What does it mean? उसका अर्थ क्या है? What is the meaning of his name? उसी का नाम से क्या अर्थ निकलता है? The name's meaning is that he who saves his people from sin. उसका नाम ये है कि वो है जो पाप से मनुष्य को बचाता है. So he lived among us. तो वो मनुष्य के बीच में रहे. And finally, अंत में, mankind did not understand God. मनुष्य ईश्वर को नहीं समझ पाए. And God had to give his life on the cross of Calvary, and God had to die, and on the third day he got resurrected. और ईश्वर ने मनुष्य के लिए वो क्रूस के ऊपर अंत में प्राण दिया और उसका प्राण से उद्धार किया और तीन दिन के बाद वो पुनरुत्थान होके चला गए. So he became the supreme sacrifice for all the sins that mankind has done. इसलिए मनुष्य मानव ने जो कुछ पाप किया है वो सबसे बड़ा वो पाप को रक्षा करने वाला ओ यीशु मसीह. He paid, Jesus paid all the penalty in full for every single sin that humanity has committed against God. मानव ने जो कुछ एक एक पाप किया है ईश्वर ने उसका मूल्य क्रूस के ऊपर चुकाया है. So he shed his precious blood. और अपना लहू क्रूस के ऊपर दे दिया. So God saw that blood. और ईश्वर ने ओ लहू को देखा. And that blood is the sacrificial blood for the sins of the whole world. और वो लहू ने पूरा उत्सर्गीकृत है पूरा मानव का पूरा विश्व के लिए. And he saw blood of Jesus Christ satisfied the heart of the Father God. और वो देखा कि वो जो उत्सर्गीकृत लहू ने मनुष्य का पाप को क्षमा कर रहा है वो परमेश्वर को आनंदित किया. And the blood of Jesus Christ is sinless blood. क्योंकि यीशु मसीह का जो लहू था उसमें पाप का कोई अंश भी नहीं था. That can wash anybody's sin in the whole world. वो लहू ने किसी को भी इस विश्व का पाप से वो बचा सकता है. So, इसलिए God is satisfied now. अभी ईश्वर ने संतुष्ट हुआ.
एंड मैन हु इज अ सिनर हु कैनॉट कम टू गॉड हिज सिंस आर टोटली वॉश्ड एंड क्लेंस्ड एंड ही बिकम्स अ न्यू मैन। और अभी मनुष्य जो पाप के कारण ईश्वर के पास कभी नहीं आ रहा था, आ नहीं पा रहा था, अब यीशु मसीह का लहू से अभी उसका संपर्क आ गया। सो नाउ दीज टू पीपल आर नाउ बिकम फ्रेंड्स नाउ। अब ये दोनों का व्यक्ति में उन लोग का बंधुता हो गया। When the sin of man is removed, जब मनुष्य का पाप निकाल दिया गया, and God's expectation is also met by the blood of Jesus, और ईश्वर का जो इच्छा था और यीशु मसीह का लहू से उसका वो इच्छा पूरा हुआ। Now where is the enmity? अभी शत्रुता कहाँ है? Now they became friends. अभी उन दोनों का बीच में बंधुता हो गया। Do you understand? क्या आप समझ पा रहे हैं? If a man takes this God's offer of salvation of his bloodshed, he becomes a friend of God. जब मनुष्य ने ईश्वर का जो योजना किया है, उसी का जो लहू दिया है और उसके द्वारा जो बचा हुआ उसको ग्रहण करे, उसके बाद वो ईश्वर का बंधु हो जाता है। This is what he has already done it on the cross of Calvary 2000 years ago for every single person on the face of this earth. ये वो है जो परमेश्वर ने 2000 साल पहले वो कर चुका है, जो कैलवरी क्रूस के ऊपर किया है। Colossians chapter 1 verse 20 says. Colossians का पद 1 का 20 पद बताती है, और उसके क्रूस पर वो है लोहू के द्वारा मेल मिलाप करके सब वस्तुओं को उसी के द्वारा से अपने साथ मेल कर लिया, चाहे वो पृथ्वी पर की हो कि चाहे स्वर्ग में हो। रिकंसिलिएशन, और मेल मिलाप किया। द वर्ड रिकंसिलिएशन इज वेरी एप्ट टू बी यूज्ड व्हेन टू एनिमीज दे कम क्लोज टुगेदर एंड फॉरगिव एंड फॉरगेट देयर फॉल्ट्स एंड बिकम फ्रेंड्स। मेल मिलाप का शब्द उसी समय व्यवहार किया जाता है जो दोनों का बीच में एक शत्रुता होता है और दोनों आकर जो मिल जाते हैं और उन लोग का भूल सब क्षमा हो जाता है और उसको भूल जाते हैं, उसी समय हम लोग मेल मिलाप को व्यवहार करते हैं। सो इट्स द ब्लड ऑफ जीसस क्राइस्ट ऑफ नैसरेथ गॉड्स ओन ओनली बिगॉटन सन दैट हैज रिकंसाइल्ड यू एंड मी टू गॉड अगेन। ओ ए है नाजरेत का प्रभु यीशु मसीह का लहू जो आपका पाप और मेरा पाप को वो धो करके हम लोग को ईश्वर के साथ वो मेल मिलाप किया। Ephesians chapter 2 verse 13 also says. Ephesians का 2 का वो 32 में लिखा गया, It is his blood that has reconciled us. ये उसी का लहू है जो हम लोग को मेल मिलाप किया। Jesus never calls us his enemies. यीशु मसीह ने कभी नहीं बताया कि वो शत्रु है। John 15:13-15 if you see. हम लोग यूहन्ना उसका 15 का जब 13 से देखेंगे। Jesus said, I'm no more calling you as strangers, but I call you as my friends, he said. और यीशु मसीह ने वहाँ बताया कि मैं तुमको दूसरा मनुष्य रूप में नहीं बताऊंगा, परंतु मैं तुमको बंधु रूप में बुलाऊंगा। So when you become a friend of God, you know, you are invited by God. और जब आप ईश्वर का एक बंधु हो जाएंगे तो आप ईश्वर के द्वारा भी निमंत्रित किया जाएंगे। There was a time when God was not able to see the face of man because of the enmity, because of the sin. एक समय था कि ईश्वर ने मनुष्य को नहीं देख पा रहे थे, इसलिए कि मनुष्य के अंदर में पाप था। But with the blood of Jesus Christ, God has reconciled man because God only offered first. परंतु यीशु मसीह का लहू के द्वारा जो ईश्वर ने दिया था, उसी के द्वारा ही संभव हुआ। So he now calls everybody as come, come, come. और उसी के द्वारा वो अभी सबको बुला सकते हैं, आओ मेरे पास आओ। Matthew chapter 11 verse number 28. मत्ती उसका 11 का 28 में लिखा गया, Come unto me all ye are of heavy laden. मेरे पास सब कुछ बोझ में जो है उन लोग आ जाओ। I will give you rest. और मैं तुमको विश्राम दूंगा। And God said, Jesus said. और यीशु मसीह ने बताया, He that cometh unto me in no wise I will cast him away. जो मेरे पास आता है मैं कभी उसको दूर नहीं करूंगा। So he says, come, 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 come. तो इसीलिए वो बताते हैं कि आ जाओ मेरे पास आ जाओ। If my brother is a friend to me, जब मैं बताऊंगा कि ये भाई मेरा बंधु है, I will say, come brother, come brother, come brother, I will say. और मैं उनको बताऊंगा भाई मेरे पास आओ मेरे पास आओ। Suppose if there is an enemy, और शायद हम बीच में शत्रुता है, will you say come? क्या आप बताएंगे कि आओ? You will try to avoid him. आप चाहेंगे कि दूर रहे। अरे आई डोंट वॉन्ट टू स्पीक टू हिम। आप चाहेंगे नहीं मैं बात नहीं करना चाहता हूँ। वंस अपॉन अ टाइम द मैन वॉज लाइक दैट।
एक दिन था मनुष्य उसी तरह का था. बट जीसस केम, गॉड सेंट हिज सन बिकॉज दिस ऑफर फर्स्ट कम्स ओनली फ्रॉम गॉड नॉट फ्रॉम मैन. तो इसीलिए यीशु मसीह ने आए, जो ईश्वर ने उनको भेजा है वो यीशु मसीह के द्वारा हुआ, पहले किसी के द्वारा नहीं था. दैट्स व्हाई जीसस सेड, इसलिए यीशु मसीह ने बताया, यू हैव नॉट चोसन मी बट आई हैव चोसन यू. तुम मुझे नहीं चुने हो परंतु मैं तुमको चुना हूँ. यू हैव नॉट लव्ड मी बट आई हैव लव्ड यू. तुम मुझे पहले प्रेम नहीं किया, मैं पहले तुमको प्रेम किया. सो दिस ऑफर इज कमिंग फर्स्ट फ्रॉम गॉड ओनली. ये विषय पहले परमेश्वर से आया है. बिकॉज ही इज अवर क्रिएटर, ही इज स्टिल लविंग. इसलिए कि वो हम लोग का सृष्टि करता है और हम लोग को प्रेम करता है. व्हाट अ लव ऑफ गॉड इज दैट. कितना ईश्वर का प्रेम है. इफ दैट ऑफर हैज नॉट कम फ्रॉम गॉड, व्हाट वुड हैव हैपेंड टू यू एंड टू मी नाउ. जब वो विषय हम लोग के पास नहीं आता तो आपका जीवन में और मेरा जीवन में क्या घटता. इफ आवर क्रिएटर डज नॉट कम फॉर अवर रेस्क्यू, देन हु एल्स कैन कम फॉर अवर रेस्क्यू इन दिस वर्ल्ड. जब हम लोग का सृष्टिकर्ता यहाँ नहीं आते हम लोग उद्धार करने के लिए, तो हम लोग इसी से कौन उद्धार करता. Nobody. कोई भी नहीं. Therefore, thank God He came first down to us. इसलिए धन्यवाद हो परमेश्वर का, वो पहले हम लोग के लिए यहाँ आए. And He Jesus satisfied both ends. तो यीशु मसीह दोनों तरफ से वो सबको संतुष्ट किया. So we are now friends with God. तो इसलिए अभी हम लोग ईश्वर के साथ अभी बंधु है. Are you a friend of God through Jesus Christ? क्या आप यीशु मसीह के द्वारा ईश्वर के साथ एक बंधुता है? He calls you now. अभी वो आपको बुलाता है. He says, come. वो बुला रहे हैं कि आ जाइए. I will make you a friend with God. मैं ईश्वर के साथ आपके साथ बंधुता बनाऊंगा. My blood will make you. मेरा लहू जो आपके ऊपर है वो बनाएगा. My blood is a blood of peace. और जो मेरा लहू मैं आपके लिए दिया हूँ वो शांति का है. It's a peacemaking blood. वो शांति बनाने वाला एक लहू है. Nobody's blood is peacemaking. कोई आपके लिए इतना उच्चकोट में शांति नहीं बनाए पाएगा. This world you find when two enemies fight, they one person kills another man. इस संसार में जो देखेंगे जहाँ पर दो शत्रुता होता है वहाँ एक आदमी दूसरे को मार देता है. So one person demands the blood of his enemy. और उसी में एक व्यक्ति वो क्या करता है ना, उसमें निर्भर करता है कि दूसरा का वो लहू लाने के लिए. Bible says the life is there only in the blood. इसलिए बाइबल बताती है कि प्राण उसी में है जहाँ पर रक्त होता है. सपोज यू टेक वूज ऑफ ऑल द ब्लड, शायद आप शरीर से सब रक्त निकाल देंगे, द मैन विल डाई, मनुष्य ने मर जाएगा. बट इफ द ब्लड इज अगेन सेंट इनसाइड, जब हम लोग का वो ब्लड और लहू को अंदर में फिर भरेंगे, वो मैन गेट्स अगेन लाइफ, मनुष्य ने फिर एक तो जीवन पाएगा. पीपल हु अंडरगो डायलिसिस, जो लोग उसी का परीक्षा में जाते हैं, या ड्यू टू किडनी फेलियर, शायद उसका जो किडनी है वो जो खराब हो जाते हैं, विल एक्सपीरियंस दिस, उन लोग का ये अनुभव है. वन साइड दैट मशीन विल टेक द ब्लड, एक तरह का एक जो यंत्र है उसी का वो परीक्षा करेगा, दैट इज द ब्लड प्योरिफायर, और उसका वो लोहू को परिष्कार करता है. एंड पीपल फील वेरी ड्रेन्ड एंड वेरी सिक, ऑलमोस्ट डाइंग. और उसी समय वो बीमारी आदमी बहुत अनुभव करता है कि वो पूरा मरने जैसा हो जाता है. द ब्लड इज गोइंग आउट, इसलिए कि उसका रक्त चला जाता है. बट व्हेन द ब्लड गेट्स क्लीन्ड एंड देन व्हेन इट कम्स बैक अगेन, जब वो खून, उसका खून परिष्कार होने के बाद जब फिर उसका शरीर में भर जाता है, फील अगेन वेरी मच एनर्जेटिक. और उस समय उन लोग का जो फिर आ जाता है, फिर शक्ति उन लोग का शरीर में आ जाता है. सो एनिमिटी demands the blood, that is the life of another man. तो शत्रुता ने एक जब होता है एक दूसरा व्यक्ति और दूसरा व्यक्ति का वो खून चाहता है. But the blood of Jesus Christ is the blood of peace. परंतु यीशु मसीह का लहू जो दिया गया है वो शांति का लहू है. So he gave his life to bring two people again, God and man together. और इसलिए अपना शरीर को उत्सर्ग किया कि दोनों का बीच में जो शत्रुता मेल मिलाप के लिए. That's why he is called the Prince of Peace. इसीलिए उसको बता ही जाता है कि वो शांति का राजकुमार है. The Prince of Peace wants to enter in your life. वो शांति का राजकुमार चाहते हैं कि आपका हृदय में आने के लिए. So that you will become a friend of God, your Creator, the Father. इसलिए कि आप उसके बाद परमेश्वर के साथ जो सृष्टि करता है उसके साथ आपका बंधु हो जाएगा. So by faith on the finished work of Jesus on the cross of Calvary,
तो इसीलिए जो विश्वास के द्वारा जो यीशु मसीह ने क्रूस कालवरी के ऊपर काम किए हैं, दैट्स व्हाट 5:1 सेज, वी हैव पीस विद गॉड थ्रू आवर लॉर्ड जीसस क्राइस्ट। तो इसलिए 5:1 में लिखा गया कि हम लोग के पास जो शांति है वो यीशु मसीह का क्रूस के ऊपर दिया गया है। नाउ यू अंडरस्टूड द मीनिंग ऑफ द फर्स्ट वर्स। अभी आप समझ गए कि वो 5:1 में जो लिखा गया उसका अर्थ, All those people, the believers who have faith on the Lord Jesus Christ, they are no more enemies, but they are in peace with God, perfect peace with God. That means they are fully accepted. तो इसलिए जितने लोग यीशु मसीह के ऊपर विश्वास कर रहे हैं, तो उसी का अर्थ उन लोग का है, ईश्वर का शांति उन लोग का ऊपर है और कुछ नहीं। So these two friends can talk at any time. तो इसलिए दोनों बंधु कोई भी समय बात कर सकते हैं। They can exchange anything at any time. और उन लोग के बीच में हर तरह का वार्तालाप हो पाएगा कोई भी समय में। This itself is bringing so much of happiness to us, you see. जब ये सुनने के बाद हम लोग के मन में खुशी आ जाता है, क्या ये नहीं क्या? Two thick friends in peace can enjoy life like anything, you know. जो दोनों बंधु और सब कुछ उनका अंदर में आ जाते हैं, उन दोनों संसार में कुछ सब कुछ आनंद मिलता है। And that is what is given in verse number 2. और उसी का बीच विषय में दो पद में लिखा गया, जिसके द्वारा विश्वास के कारण उस अनुग्रह तक जिसमें हम बने हैं। एक्सेस इज वेरी इंपॉर्टेंट। हम लोग जो बने हैं उसके साथ, सपोज यू हैव वेरी क्विक एक्सेस एंड फ्री एक्सेस इनटू द हाउस ऑफ ए वीआईपी, हाउ यू फील? शायद आपका एक वीआईपी घर में उसका आपका बहुत पहुंच है। Maybe a man of high influence and social status, but you can go and come quickly any number of times. शायद एक समाज में एक बड़ा नामी लोग है और उसका घर में आप जब भी पहुंच जाते हैं आ जाते हैं तो क्या अनुभव होगा? Nobody else is able to go, but just a few people, like 5 people, are able to go, and you are one among them. How you would be happy? उसके पास कोई नहीं जा सकता, परंतु 5 आदमी जा सकता है, उसमें आप एक है, तो कितना खुश आप होंगे? Because of that VIP, you also become a VIP now. और अभी वो वीआईपी व्यक्ति के द्वारा आप भी अभी वीआईपी व्यक्ति बन गए। नो परमिशन आस्किंग, कोई अनुमति नहीं चाहिए। नो विजिटिंग कार्ड टू द सेक्रेटरी, कोई विजिटिंग कार्ड को नहीं चाहिए सेक्रेटरी से लाने के लिए। विजिटिंग कार्ड यू हैव टू गिव टू द सेक्रेटरी एंड वेट, और सेक्रेटरी आपको विजिटिंग कार्ड देगा, उसके बाद आपको अपेक्षा करना पड़ेगा। एंड दैट मालिक शुड कॉल यू, उसके बाद वो स्वामी आपको बुलाएगा, आओ। दैट ग्रेट मैन शुड कॉल यू, देन ओनली यू कैन गो। और उसके बाद समय आएगा, महान व्यक्ति बुलाएगा, उसके बाद आप जा सकते हैं। दैट महान व्यक्ति सेज टुमारो यू कम, देन यू हैव टू कम टुमारो ओनली, दैट्स ऑल। और महान व्यक्ति ने बताया कि जाओ कल आओ, तो आपको फिर कल आना पड़ेगा। बट यू आर अ डिफरेंट मैन, परंतु आप एक दूसरा तरह का व्यक्ति है। यू डोंट आस्क एनी सेक्रेटरी और एनीबडी, यू जस्ट टेक द ओपन द रूम एंड देन सिंपली गोइंग कमिंग एनी नंबर ऑफ टाइम्स। परंतु आप एक विशेष मनुष्य है, जो आप जो उसका दरवाजा खोल के जिस समय आप घुस सकते हैं, फिर जिस समय भी आप आ सकते हैं। दैट मींस यू आर अ स्पेशल पर्सन, उसका अर्थ आप एक विशेष व्यक्ति है। एंड दैट मींस दैट यू हैव एक्सेस टू दिस मैन, उसका अर्थ यह है कि आपका पहुंच उसके पास है। इन द सेम वे, ठीक उसी तरह, वी हैव एक्सेस टू गॉड थ्रू क्राइस्ट जीसस, हम लोग यीशु मसीह के द्वारा ईश्वर के पास पहुंच है। What a privilege is that? कितना सुंदर सुजग है। It is a privilege. ये हम वास्तव में एक बड़ा सुजग है। And secondly, द्वितीय में, with this access, इस पहुंच के द्वारा, you can talk anything to that महान। हम लोग वो बड़ा व्यक्ति के साथ सब कुछ बात कर सकते हैं। Because you are friends, क्योंकि हम आपका दोनों का बीच में बंधुता है। That status business is not applicable with you. और आपका दोनों का बीच में जो ऊंचा नीचा हो कुछ वो काम नहीं करेगा। He cannot say I am a great मालिक and you will have to sit down only on the floor. उस समय वो नहीं बताया कि मैं तुमसे बड़ा हूँ, तुम नीचे खड़ा रहो, ऐसे नहीं बताएगा। You may be a top man, you may be a president, but I am your friend. You can just side by side, you can sit and talk. Freely talk anything you want to ask, you can ask any number of times, you can go and come. तुम बड़ा व्यक्ति हो सकते हो, एक महान एक प्रेसिडेंट हो सकते हो, परंतु हम दोनों के बीच में बंधुता है, इसलिए हम दोनों बीच में सब कुछ बात कर सकते हैं। That is a privilege for you. इसलिए वो एक आपके लिए सुजग है। And you can talk about somebody also. और उसी समय आप दूसरे के बारे में बता सकते हैं। Suppose you want somebody a job, you can talk to that great महान and say, I need, request you to just put a job for him. You can do that. आप वो बड़ा महान व्यक्ति के पास भी उसी समय दूसरे के बारे में भी कुछ अनुरोध रख सकते हैं कि बता सकते हैं मैं उसी के लिए ये चाह रहा हूँ। In the same way, ठीक उसी तरह, through the Lord Jesus Christ, यीशु मसीह के द्वारा, we have accessibility to God. हम लोग का ईश्वर के साथ
पहुंच है. एंड नॉट ओनली दैट, ओ नहीं, एनीथिंग यू आस्क यू विल ही विल ग्रांट इट. जो भी कोई उसको मांगो वो जरूर मिलेगा. दैट्स व्हाट जीसस सेड इन जॉन 14:13-14. इसलिए यूहन्ना उसका 14:13 में लिखा गया. मैथ्यू 21:22 और मत्ती का 21:22 में लिखा गया. दिस टू स्क्रिप्चर्स सेस आस्क एनीथिंग इन माय नेम. और ये दोनों पद बताते हैं कि मेरे नाम से जो भी कुछ मांगो. यूज माई नेम, ओपन द डोर एंड गो टू गॉड एंड आस्क एनीथिंग. मेरा नाम पकड़ो और मेरा नाम से खोलो और ईश्वर के पास जाओ, जो मांगो. माई फादर विल ग्रांट इट टू यू. और मेरा पिताजी ने तुमको देगा. यू वॉन्ट हीलिंग एंड हेल्थ. तुम चाहते हो चंगाई और अच्छा स्वास्थ्य. गो इन माई नेम. मेरा नाम से तुम जाओ. आस्क इन माई नेम. मेरा नाम से पुकारो. जीसस सेड आस्क इट शैल बी गिवन टू यू. यीशु मसीह ने बोला कि तुम पुकारो तुमको मिलेगा. नॉक इट शैल बी ओपन टू यू. और तुम लोग द्वार खटखटाओ तो खुल जाएगा. सीक यू शैल फाइंड, ही सेड. तुम ढूंढो तो मिलेगा. सो यूज माई नेम. मेरा नाम तुम पकड़ो. बिकॉज गॉड द फादर हैज सेंट मी डाउन टू सेव यू. इसलिए कि पिता परमेश्वर ने मुझे संसार में भेजे हैं कि तुमको उद्धार करने के लिए. एंड बिकॉज यू हैव रिसीव्ड मी इन योर हार्ट. क्योंकि तुम मुझे तुम्हारा हृदय में तुम स्थान दिया. यू हैव बिकम माय फादर्स फ्रेंड. अभी तुम मेरा पिताजी का बंधु हो गए. एंड यू आर द वीआईपी ऑफ हेवन. नाउ तुम स्वर्ग के वीआईपी हो. सो आस्क इन माय नेम. और मेरा नाम को तुम व्यवहार करो. माय डैडी विल सीक विल सी माय फेस. और मेरा पिताजी ने मुझे देखेगा. माय फादर विल सी माय ब्लड. और पिताजी ने मेरा शरीर का लोहू देखेगा. एंड माय फादर विल आल्सो सी यू एक्सेप्टिंग माय ब्लड. और जब पिताजी ने आपको देखेगा कि मेरा लोहू आपके ऊपर है. सो एनिमिटी इज गॉन ऑलरेडी. और शत्रुता चला जाएगा. पीस हैज ऑलरेडी कम. और शांति, उसी का शांति आपके ऊपर रहेगा. दैट इज पास्ट टेंस. ओ अतीत था. नाउ दिस व्हाटएवर यू वांट टू आस्क, आस्क इन माय नेम. अभी जो भी कुछ मांगना है मेरे नाम से मांगो. माय फादर विल ग्रांट इट टू यू. मेरा पिताजी ने आपके ऊपर देगा. दैट इज कॉल्ड ग्रेस ऑफ गॉड. उसको बताते हैं कि ईश्वर का अनुग्रह. टुडे वी आर लिविंग हियर. आज हम लोग यहाँ रह रहे हैं. वी नीड द ग्रेस ऑफ गॉड. हम लोग को चाहिए कि परमेश्वर का अनुग्रह. एनी टाइम 24 आवर्स. 24 घंटा हर एक समय. You can get the grace of God. आप ईश्वर का अनुग्रह में पा सकते हैं. What a privilege is that? कितना सुंदर ये सुजग है. What a privilege to go inside. कितना ये सुजग मिलता है कि हम लोग उसका पास जाए. And what a privilege to ask anything. कितना ये सुंदर सुजग कि हम लोग जो भी कुछ उसको मांग सकते हैं. And your answer is very very sure from God the Father. और आपका उत्तर जरूर मिलेगा, निश्चित है कि because you are going in the name of Jesus Christ our Lord. इसलिए कि आप परमेश्वर हम लोग का प्रभु यीशु मसीह के नाम से जा रहे हैं. That is the meaning of the second part of it. उसी का अर्थ ये जो द्वितीय भाग में हम लोग देखे हैं. And now I am coming to the third one. अभी मैं तृतीय अंश में आ रहा हूं. We rejoice in the hope of glory. हम लोग इस ईश्वर के ऊपर जो आशा है, महिमा का आशा, उसके ऊपर हम लोग आनंदित करते हैं. Titus chapter 2 verse 13. तीतुस का 2:13 में लिखा गया. Philippians chapter 3 verse 20. और फिलिपियोस का उसका 3:20 में लिखा गया. Colossians chapter 1:27. और कोलोसियंस का 1:27 में लिखा गया. Hebrews 10 chapter 37th verse. और इब्रानियों पुस्तक उसका 10:37 में लिखा गया. First Peter chapter 1 verse 7. पहला पितर पत्रस उसका 1:7 में लिखा गया. Acts chapter 1 verse 11. प्रेरित कार्य का 1:11 में लिखा गया. All the scripture verses tell us. ये सब ईश्वर का पुस्तक का जो पद हम लोग बताती है. We have a hope of glory. हम लोग को महिमा का एक आशा है. We have our Savior who bled and died on the cross, who is resurrected, he is going to come back. हम लोग के पास एक परित्राण करता है जो हम लोग के लिए अपना प्राण दिया, हम लोग को उद्धार किया, और जरूर एक दिन आएंगे. He will come one day very soon, and he said in John's chapter 14 verse 1 and 2, he said he will come. और यूहन्ना उसका 14:1-2 में वो लिखा है, वो बताता है कि मैं जरूर एक दिन आऊंगा. At that time his people who received him as their savior and their sins washed by his blood and became friends with God the Father will be taken up along with him and they will be transported into heaven and which is called the glory land. और उसी समय उसी के द्वारा जिस लोग ने यीशु मसीह का लोहू से धो साफ होकर के उन लोग का नाम से पुकारेंगे, उसी समय जो लोग रहेंगे और वो उन लोग को ले जाएगा वो महिमा का वो राज्य, वो स्वर्गीय राज्य को. सो देर इज अ होप फॉर अस. इसलिए हम लोग के लिए एक आशा है. टुडे इफ वी लिव एज चिल्ड्रन ऑफ गॉड इन पीस विथ गॉड,
इन द ग्रेस ऑफ गॉड थ्रू द ब्लड ऑफ जीसस क्राइस्ट वी हैव द श्योर होप एंड द डेफिनेट इटर्नल होप कॉल्ड रीचिंग हेवन। आज हम लोग का उसका अनुग्रह से जो रह रहे हैं और जीवन बिता रहे हैं और यीशु मसीह के लहू से हम लोग साफ करके हम लोग उसी का नाम से हम लोग पुकार रहे हैं, हम लोग का एक आशा है कि हम लोग को एक दिन वो चला जाएंगे वो उसी के राज्य में। टुडे यू सी दैट पीपल ऑफ दिस वर्ल्ड टॉप टॉप पीपल रिच पीपल दे हैव एवरी लग्जरी बट दे डोंट हैव दैट होप व्हिच इज वेरी इंपॉर्टेंट। आज आप होप ऑफ फ्यूचर, आप आज इस संसार में देखिए बहुत सारे बड़े बड़े लोग, बहुत शिक्षाविद, बहुत अच्छा अच्छा नामी दामी लोग, उन लोग के पास सब कुछ है, परंतु जो उन लोग का जीवन में भविष्य का जो एक तो आशा है उन लोग के पास नहीं मिलता है। देयर वॉज अ मैन बाई नेम जॉर्ज बर्नार्ड शॉ, एक व्यक्ति है जिसका नाम जॉर्ज बर्नार्ड शॉ, इज अ प्ले राइटर, आयरिश मैन, और एक आयरिश व्यक्ति थे और ड्रामा लिखने वाले, बट ही नेवर बिलीव्ड इन गॉड एंड बिकेम एन एथिस्ट। ओ ईश्वर को नहीं विश्वास करते हैं, ओ एथिस्ट थे, बट ही वाज कंसीडर्ड एज अ ग्रेट मैन इन द वर्ल्ड, परंतु उसका बहुत लोकप्रिय इस जगत में था। एंड ही सेड द लास्ट स्टेटमेंट ऑफ बर्नार्ड शॉ बिफोर हिज डेथ वाज दैट ही हैड पिन्ड हिज होप्स ऑन द एथिज्म बट ही फाउंड दैट एथिज्म डिड नॉट सॉल्व द प्रॉब्लम्स ऑफ द वर्ल्ड। और अंत में वो जो लेखा छोड़ के गए हैं उसमें लिखे है कि इस संसार में सब कुछ मिलता है, परंतु जिन लोग के पास जो जो एथिस्ट है उन लोग का विश्वास स्थिर नहीं रहता है। देन ही मेड अ वेरी रिमार्केबल कमेंट लाइक दिस, यू आर लुकिंग एट द एथिस्ट हु हैज लॉस्ट हिज फेथ। और उसके बाद एक विशेष रूप में वो लिखा है कि आप देखते हैं कि एथिस्ट को और सब कुछ उसको छोड़ देता है। यू आर लुकिंग एट एन एथिस्ट हु हैज लॉस्ट हिज फेथ, जो विश्वास नहीं करता वो एथिस्ट को आप देखते हैं उसका वो आशा वो छोड़ देता है। जी यू आर लुकिंग एट एन एथिस्ट हु ऑलरेडी लॉस्ट हिज फेथ, आप जो एथिस्ट को आप इतना करते हैं वो देखते हैं उसका आशा नहीं है। सी पीपल हैव अ होप ऑफ फ्यूचर ओनली इन दिस वर्ल्ड, देखिए लोग का जो विश्वास है इस संसार के ऊपर आशा है, बट देर इज नो होप ऑफ द अदर वर्ल्ड, परंतु उन लोग नहीं चाहते कि जो दूसरा दुनिया है उसके ऊपर आशा रखना। दैट्स व्हाई when they hope for something and they fail, they in order to forget their sorrow they get into drugs and alcohol and what not, all kinds of nasty things. Aur ye wo shuru hota hai jab log kuch aasha rakhte hain wo nahi milta hai to aasha jab toot jata hai un log ka kya karte hain, nisha ke upar nisha sevan aur sab karke usi ko aasha wo jeevan ko bitate hain, and all those things are like dead end roads. और वो सब विषय उन लोग का मृत्यु के पास रहता है, इट विल स्टॉप देयर, दैट्स ऑल, डेड एंड, और उसके पास वो मृत्यु का मार्ग में रहता है, वो अंत कर देगा। माय डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, मेरे प्रिय भाई और बहनों, हाउ मेनी पीपल आर लाइक दैट टुडे, आज इस तरह का व्यक्ति कितने सारे हैं, अर्न मनी, रोजगार करते हैं, पॉपुलैरिटी, लोकप्रिय है, फेम, नाम है, एवरीथिंग इज देयर, सब कुछ है, but they are like dead end road, un log ka mrutyu ke paas sarvata hai, all their hopes will be collapsed one day, un log ka jitna sab ek aasha hai ek din tut jayega, but if you want a hope of future, jab aap chahte hain bhavishyat mein ek aasha rakhne ke liye, and that future should be glorious eternal future, aur chahte hain wo aasha aapka mahima aur anant ho, only Jesus Christ our Lord our creator can give, that's all, nobody else, केवल यीशु मसीह ने वो आशा आपको दे सकता है और कोई नहीं। We have good religions. हम लोग के पास अच्छा धर्म है. That is again a dead end. वो भी एक मृत्यु से तरह का है. So the religion cannot take us to the glory land. वो हम लोग के पास जो धर्म है वो हम लोग को महिमा का राज्य में नहीं ला सकता. Only our Creator, who bled and died on the cross, can do that. केवल वो हम लोग का सृष्टिकर्ता जो क्रूस के ऊपर हम लोग के प्राण दिया, उद्धार किया, वो हम लोग को ले जा सकते हैं. My dear brothers and sisters. मेरे प्रिय भाई और बहनों. Do you have that hope? क्या आपके पास वो आशा है? You can just get that hope in split second by inviting the Lord Jesus into your heart as your savior. आप वो आशा को एक क्षण के मात्र आप बुला सकते हैं यीशु मसीह को जब आप निमंत्रण करेंगे. So peace, past tense. और जो शांति वो अतीत. By his blood. उसी के लहू के द्वारा. Today grace and access. आज उसी का अनुग्रह उसके साथ हम लोग का संपर्क, दैट इज प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस, तब वर्तमान और जो चल रहा है, एंड होप ऑफ ग्लोरी इज द फ्यूचर टेंस, जो महिमा का और जो गौरव है वो अतीत है, पीस ग्रेस ग्लोरी, शांति अनुग्रह
और महिमा. फॉर होम, किसी किसके लिए? फॉर अ चाइल्ड ऑफ गॉड थ्रू जीसस क्राइस्ट, एक ईश्वर का संतान के लिए यीशु मसीह के द्वारा. आर यू द वन? क्या आप वो है? वुड यू लाइक टू बिकम द वन? क्या आप चाहते हैं वो एक होने के लिए? वी हैव ऑलरेडी बिकम द चिल्ड्रन ऑफ गॉड, हम दोनों संतान हो चुके हैं. वी हैव पीस विद गॉड, पास्ट टेंस, हम लोग को ईश्वर के साथ शांति है, वो अतीत है. नाउ वी कैन गो इन प्रेयर एनी टाइम वी आर गोइंग टू गॉड एंड आस्किंग, हम लोग को उसके पास जो भी समय भी, हम लोग यीशु मसीह के नाम से हम लोग उसका अनुग्रह में है. एंड वी नो, बोथ ऑफ अस नो, वन डे वी विल क्लोज आवर आईज एंड देन वी विल एंटर इनटू ग्लोरी लैंड, और हम दोनों जानते हैं एक दिन हम लोग आंख बंद कर देंगे, हम लोग वो महिमा राज्य को चला जाएंगे. जीसस क्राइस्ट इज गोइंग टू कम बैक टू दिस वर्ल्ड, यीशु मसीह संसार को फिर आ रहे हैं, नॉट टू डाई ऑन द क्रॉस वन मोर टाइम, क्रूस के ऊपर प्राण देने के लिए नहीं, बट टू टेक away his people, aur apne log ko wahan le jane ke liye. I wish that you be one among us. main ichha karta hu aap hum log ke beech mein aap bhi ek hai. Make a decision today friend, aaj aap nirnay lijiye. You will never ever be disappointed, aap kabhi aap nirasha nahi honge. And in this world, aap is sansar mein, God will bless us, aao ishwar ne aapko aashishit karega. Because we become the possession of God, kyunki hum log ishwar ka adhikar hai. We become the property of God, aur ishwar ka hum log sab kuch adhikar mein. And he will carefully protect us in this world, aur hum log sab kuch surakhya dega is sansar mein. Once the journey is over, jab hum log ki yatra khatam ho jayega, because we are his property, isliye kyunki wo hum log ka adhikar, he will transport us into his glory land, aur hum log ko apna wo mahima ka rajya mein le jayega. What a joy, kitna anand ka vishay. So these two verses contain three words, aur ye do pad aur teen sab vishay hum log dekhe. Please make a decision today to invite Jesus into your heart, aaj aap krupya karke ek nirnay lijiye Yesu Masih ko nimantran kijiye. Because tomorrow is not yours, kyunki kal jo aa raha hai wo aapke liye nahi. Without Jesus if you die, जब बिना यीशु के मसीह के आप मर जाएंगे, यू कैन नेवर एवर गो टू द लैंड, ग्लोरी लैंड, कभी आप महिमा राज्य में प्रवेश नहीं कर पाएंगे. यू कैन नॉट गो टू हेवन माय ब्रदर, आप कभी नहीं स्वर्ग नहीं जा पाएंगे. ऑन द अदर हैंड, और दूसरा तरफ, देयर इज अ वेरी डर्टी प्लेस, वेरी डेंजरस प्लेस इज रिजर्व्ड फॉर यू, और एक दूसरा दुनिया है जो उसी के लिए रखा गया, वेयर द डेविल्स abode is there, jahan par shaitan ko wahan rakha hua hai. Fire is there, wahan aag hai. Why going there, kyun wahan jayenge? Jesus calls you today, Isu Masih aapko bula raha hai. Let me pray for you, hum log prarthana karenge. Father, in the name of Jesus, pita Isu Masih ke naam se, you sent your son to die on the cross, oh God, not to establish another religion, aap apne eklota beta Isu Masih ko bheje क्रूस के ऊपर प्राण देने के लिए और एक धर्म के लिए नहीं, बट ओ गॉड टू सेव एवरी पर्सन, इसलिए कि सबको आप उद्धार करें. यू टेस्टेड डेथ फॉर एवरी सिंगल पर्सन ऑन द फेस ऑफ दिस अर्थ, लॉर्ड जीसस, आप खुद ने मृत्यु को चखे हैं इस संसार का हर एक व्यक्ति के लिए. योर बैक वाज पियर्स्ड टू हील एवरी डिजीज ऑफ एवरीबॉडी लॉर्ड, और आपका कोड खाने से हम लोग मनुष्य का सब जरूर बीमारी से चंगा ही हो गए. लॉर्ड, आई हैव कन्वेड योर मैसेज टू प्रेशियस पीपल, पिता परमेश्वर आपका सुसमाचार आपका मूल्यवान व्यक्ति के पास हम लोग पहुंचा रहे हैं. आई ब्रिंग देम ओ लॉर्ड इनटू द हैंड्स ऑफ इनटू द केयर ऑफ द होली स्पिरिट गॉड, मैं उन लोग को पवित्र आत्मा का यत्न में ला रहा हूं आपके पास. कन्विक्ट योर पीपल ओ गॉड, उन लोग को आप बताइए पिता, सो दैट ओ लॉर्ड दे वुड इनवाइट जीसस इनटू देयर हार्ट्स एंड बिकम चिल्ड्रन ऑफ गॉड एंड इन पीस विद गॉड एंड ग्रेस एंड दे विल हैव द होप ऑफ ग्लोरी, तो उन लोग अपने हृदय खोल के यीशु मसीह को निमंत्रण करें और ईश्वर का शांति रहे और अनुग्रह से जीवन बिताए और आशा उन लोग का भविष्य में रहे. हील देम लॉर्ड, वेयर एवर दे हैव डिजीज इन देयर बॉडीज, हील देम नाउ इन द नेम ऑफ जीसस लॉर्ड, उन लोग का शरीर को चंगाई दे पिता, जहां पर भी उन लोग का बीमारी हो यीशु मसीह के नाम से. गिव देम द एश्योरेंस ऑफ सैल्वेशन टुडे, उन लोग का ये निश्चित पता कि उन लोग को परित्राण क्या है. कंटिन्यू टू स्पीक टू योर पीपल ओ गॉड, आप उन सबको आपका बारे में आप बताइए. ब्लेस योर पीपल, आप आशीषित कीजिए. ब्लेस देयर जनरेशंस, उन लोग का आने वाला वंश को आशीषित कीजिए. इन जीसस नेम आई प्रे, यीशु मसीह के नाम से मैं प्रार्थना. मैं उसकी स्तुति करूंगा, मैं उसकी तारीफ करूंगा, मैं उसकी स्तुति करूंगा, मैं उसकी तारीफ करूंगा. यहोवा वो मेरा मसीहा, वो मेरा सब कुछ है, डरना नहीं वो तुम्हारे साथ है, घबरा
नहीं।